जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरे घर की लाइट चली गई है। Hey friends, what's up everybody? This is Rikin Shah here, back again with a new video. ना आपका स्वागत है मेरे चैनल पे व्लॉग पे। सबसे पहली बात कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जल्दी से लाइक को दबा दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। व्हाट आर यू डूइंग फ्रेंड्स? आपका भाई आपके लिए रोज कुछ ना कुछ ला रहा है, सब्सक्राइब कर देना फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, मुझे फाइनली JBL का रिप्लेसमेंट मिल चुका है। अब बोल रहे हो इसमें इतना खुश होने की कुछ बात नहीं फ्रेंड, मेरी दुख की कहानी है मैं जो आपको सुनाना चाहता हूँ। यार तूने बोलती बंद कर दी यार, मुझे मेरे पास शब्द नहीं है, मैं कैसे डिस्क्राइब करूँ। तूने लाला रैप नहीं, ब्लॉग करना, हमको ब्लॉग करना है, रैप नहीं करना। तो ये देखो, ये है मेरे T210 ईयरफोन जो फाइनली आ चुके हैं, रिप्लेस हो गए। एंड पहले इसको अनबॉक्स कर देते हैं, फिर मैं बताता हूँ मेरी दुख की कहानी क्या है, मुझे कितना टाइम लगा एंड रिप्लेसमेंट के बारे में मुझे क्या डिफिकल्टी फेस करनी पड़े और इसके ईयरफोन के एडवांटेजेस एंड इसके डिसएडवांटेजेस भी एक बार डिस्कस कर लेंगे अच्छे से। तो सबसे पहले हमको इस बॉक्स को अनबॉक्स करना पड़ेगा। बॉक्स अनबॉक्स राइमिंग बन गया, वाह क्या बात है। इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और एक बार अनबॉक्स हो गया उसके बाद हम चेक कर लेते हैं ईयरफोन बराबर है या नहीं है। एंड देन आपको मैं बताता हूँ इसके बारे में। सो चलिए शुरू करते हैं। लैपटॉप में मैंने वीडियो खोल के रखा है। सो ये देखो मेरा स्विगी का वीडियो है। अगर आपने ब्लॉग नहीं देखा तो स्विगी का ब्लॉग भी देखना। तो मैंने 1 डे डिलीवरी बॉय चैलेंज किया है और बहुत ही अच्छा ब्लॉग है। सो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। तो लेट्स मैं ये कार्ड का चेक कर लेता हूँ। तो चलो पैसे भी ले लिया, डिलीवरी भी हो गया। हो फटे मस्त, आवाज अच्छे से आ रहा है इसका। तो दूसरा काम, हाँ वो तो पता था क्योंकि अभी और कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकता, फिर से हो गया। इसका बिल्डिंग क्वालिटी तो नो डाउट है बहुत ही अच्छा है। अभी इसमें मुझे क्या क्या डिफिकल्टी फेस हुई उस पर हम फिजिकल जंप करते और टाइम ना लेते हुए। सो बेसिकली है ना, मैंने मंगवाया था स्टार्टिंग में रोज गोल्ड कलर, हाँ, एंड मुझे मिल चुका है ये सिल्वर कलर। No God! जो बुरी बात है कि जो मंगवाया था वो कस्टमर को नहीं मिल रहा है। ठीक है चलो कोई बात नहीं, सिल्वर कलर भी हमें ट्राई करने मिल गया, बट वो ऐसा नहीं होना चाहिए बेसिकली। एंड दूसरी बात है कि इसको आने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। ईयरफोन्स को अराउंड 17 डेज लग गया ईयरफोन्स को लाने के लिए। एंड मुझे उधर पर्सनली जाना पड़ा और देन फिर आया मैं, तो 2-3 बार जाके मैं आया तब जाके मुझे ईयरफोन मिला। आप जो बोल रहे हो बहस के लिए सुनने के लिए अच्छा है, प्रैक्टिकल नहीं है। उनका कोई नोटिफिकेशन वगैरह भी नहीं आया था, लाइक कॉल वगैरह भी नहीं आया था कि आपका ईयरफोन आ गया। जब मैंने उनको कॉल किया तब जाके मुझे पता चला कि मेरा ईयरफोन भी आ गया है। अभी बेसिकली ये कस्टमर को बहुत बड़ी डिफ़िकल्टी हो रही है JBL के, क्योंकि मैं अकेला वैसा नहीं था जिसको इतने दिन लग रहे थे। मैंने वहाँ पे 2-3 और लोगों को भी पूछा तो उन्होंने बोला उनका भी 15 डेज़ के बाद ईयरफोन आ रहा है। तो क्योंकि पूरे मुंबई में सिर्फ एक सर्विस सेंटर है JBL का, तो क्वालिटी वाइज इज़ गुड, लेकिन सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि इसकी सर्विस थोड़ी ठीक हो जाए तो बेटर रहेगा, कस्टमर को भी सेटिस्फेक्शन मिलेगा और तो कुछ नहीं। और इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें क्या क्या फीचर्स हैं क्या नहीं है। सो ये अप्रॉक्सीमेटली 1200 रुपीज़ का ईयरफोन है एंड मुझे ये 860 रुपीज़ में पेटीएम से मिला है, जो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि वहाँ पे ऑफर चल रहा था, कैशबैक ऑफर्स एंड ऑल। सो वो ठीक है। एंड दूसरी बात कि इसके अंदर है ना, ये देखो ये डॉट दिख रहा है, तो ये नॉइज़ कैंसलेशन का डॉट है। तो मतलब अगर आप ट्रेन वगैरह में ट्रैवल कर रहे हो तो इससे बाहर का नॉइज़ नहीं आएगा। एंड इसमें माइक भी है जो अच्छा है, जो आपको सिनाइजर ईयरफोन्स में नहीं मिलता है माइक। सो ये देखो यहाँ पे माइक भी दिया हुआ है एंड ये ईयरफोन है टैंगल फ्री। मतलब अरे कहना क्या चाहते हो? ये टैंगल नहीं होता है, आप कितना भी ऐसे रखो तो वो टैंगल नहीं होएगा। सो ये टैंगल फ्री ईयरफोन है।
इसकी बिल्ट इन क्वालिटी इज एब्सोल्युटली गुड। इसका डिसएडवांटेज है कि अगर आप वाइट कलर पे जा रहे हो तो ध्यान रखना कि वो बहुत गंदे होते हैं। एंड इसके अंदर क्या क्या आया था, इसके अंदर मुझे बिल ये मिलता, वारंटी कार्ड मिला था एक तो, एंड उसके बाद एक बैग मिलता है जो अच्छा है लाइक, ठीक है, बट वी हैव अ कवर। मैंने उसके लिए कवर ले लिया है, तो ये आप भी परचेज कर सकते हो। ये कवर 40-50 रुपीज़ का मिल जाता है, अच्छी क्वालिटी का लोगे तो 150 रुपीज़ तक में कवर मिल जाएगा, तो बेटर रहेगा। तो ये मैंने कवर भी परचेज कर चुका था पहले ही। भैया इन क्या हुआ भाई, हमें लाइट बंद हो गया, 1 मिनट भाई। जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरे घर की लाइट चली गई है और मुझे नहीं पता ये कैसे हुआ एंड क्यों हुआ। कुछ नहीं, व्लॉग नहीं रुकना चाहिए, पहले देखता हूँ इशू क्या है एंड लाइट क्यों चली गई है। पहले बाहर देखना पड़ेगा कि सबके घर पे लाइट है, मेरे घर पे नहीं है। एक बार लॉबी में लाइट है, मतलब मेरे घर में कुछ तो फॉल्ट हुआ, देखते हैं स्विच भी स्ट्रीम हुआ है क्या। ओह, स्विच स्ट्रीम हो गया था। सो लाइट फिर से आ चुकी है एंड प्रॉब्लम कुछ नहीं था, सिर्फ एक स्विच ट्रिम हो गया था। कोई बात नहीं, व्लॉग नहीं रुकेगा। सो बस मैं इतना ही बोलना चाहता था कि अभी ये लास्ट ईयरबड्स ही बचा था बस, और तो कुछ ज़्यादा बचा नहीं था। एंड होपफुली फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर करना। बाय।